तो देखिए दोस्तों, ये जीएमसी का है, जीएमसी यूकॉन, देख सकते हैं यूकॉन। इसको जो है मिसफायर आ रहा है, जर्किन आ रहा है, झटके मार रहा है, मिसफायरिंग का प्रॉब्लम है। तो इसको स्पार्क प्लग चेंज किया, इंजेक्टर चेंज किया, फिर भी सेम है, सब पूरा चेक किया, फिर भी चेक सेम है। तो अभी इसको सिलेंडर हेड खोला। सिलेंडर हेड खोलने के बाद ये देखिए, इधर में ये है 1 नंबर का, दो उधर है माफिया का, और ये जो है इधर में है सिलेंडर हेड। ये सिलेंडर हेड है, सिलेंडर हेड है इधर का। ये इस वाले में मिसफायर है, देखिए ये कितना क्लीन है, और इसमें देखिए लगा हुआ है। ये क्लीन का मतलब ये हुआ कि ये जो है ना, इसमें पेट्रोल आता था, फायरिंग नहीं बनता था इसमें। फायरिंग इसलिए नहीं बनता था क्योंकि इसको कंप्रेसर ही नहीं बनता था। और कंप्रेसर नहीं बनने का रीज़न है इसका ये देखिए, ये है 1 नंबर का बल्ब लिफ्टर, ये है 2 नंबर का, ये है 3 नंबर का, और ये है 4 नंबर का। यानी कि लेफ्ट साइड में माना जाए तो इसे करके, लेकिन हालांकि तो इसका पिस्टन जो है ये 1 हो गया, ये 3 का हो गया, ये 5 का हो गया, ये 7 का हो गया, ऐसे 7 नंबर का है। तो इसको जो है ये प्रॉब्लम है। ये देखिए, इसका बल्ब लिफ्टर जो है स्टकअप हो गया है, स्टकअप हो गया। देखो ये कितना फ्री तरीका से घूम रहा है, और ये नहीं घूम रहा है देखिए। और ज़बरदस्ती घुमाएगा जोर से ठेल के भी तो घूमता है, लेकिन इधर में जो है ना बल्ब देखिए, ये नहीं घूम रहा है, देखिए नहीं घूमता है, जैसे कि तैसे पड़ा हुआ है। और ये वाला देखिए, ये घूमने के बाद कितना इजीली घूम रहा है। और इधर में एक बल्ब है, देखिए ये देखो घूम रहा है। इसका मतलब है कि ये जो है ना, ये पकड़ लिया है अंदर, इसको पकड़ लिया है अंदर में, ये घूमता ही नहीं है। तो चलो ठीक है, ये भी आगे हम दिखाते हैं इसको, आगे का वीडियो। सिलेंडर हेड का जो है इधर का देखिए, इधर में खा चुका है, इसको भी अभी वेल्डिंग करवाना होगा क्योंकि इधर में खा चुका है, नहीं तो बाद में लफड़ा बढ़ सकता है, इसलिए अभी करवाना होगा। और ये देखिए इधर का, ये सुरुंग जो है ना, ये बंद हो गया है, ये ऐसा ही होना चाहिए, ये बंद हो चुका है। देखते हैं अभी इसको, सिलेंडर हेड लगाने जा रहा हूँ। और ये जो है सिलेंडर हेड इधर देखिए क्लीन करके पूरा जो है रेडी हो चुका है। और रेडी होने के बाद अभी इसमें देखिए ये गैस की डाल दिया हूँ। यूकॉन का भी स्टार्ट करने जा रहा हूँ, माशाल्लाह एक ही बार में स्टार्ट हो गया। ये स्मोक थोड़ा है इसलिए, कभी नया डाला ना, गैस की टीवी चेंज किया इसलिए थोड़ा आ रहा है, इसके बाद नहीं आएंगे। ये है यूकॉन। तो अभी देखिए स्टार्ट कर दिया हूँ, कोई इंजन लाइट वगैरह है कि नहीं उसको देखना है। देखिए अभी कोई भी नहीं है, बहुत बढ़िया हो गया। अभी पहले बहुत मिसफायर था, पहले जो था बहुत मिसफायर था, अभी इसका एक बल्ब मीटर चेंज किया और सही हो गया। तो चलो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। और हमारा वीडियो भाई लोग आप लोग का अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप लोग आते रहेगा।